गुड मॉर्निंग एवरीवन। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं नीलम स्वागत करती हूँ अपने चैनल नील्स नेटवर्क में। तो आज मैं छोटा सा ब्लॉग वीडियो शूट कर रही हूँ। लॉकडाउन में आप लोग क्या क्या करते हैं? मेरा रूटीन तो यही रहता है, मॉर्निंग में उठने के बाद एक्सरसाइज, देन उसके बाद नींबू पानी, और उसके बाद अपने काम में लग जाती हूँ। मॉर्निंग के जो भी काम होते हैं, खाना बनाना, ब्रेकफास्ट, इसी काम में लग जाती हूँ। तो अभी मैं बना रही हूँ नींबू पानी, मैं अपने लिए और हस्बैंड के लिए। तो मेरी हाउस पीछे आप देख रहे हैं, मेरी हाउस हेल्पर आ चुकी है, वो बर्तन साफ़ कर रही है और मैं यहाँ पे बना रही हूँ नींबू पानी। तो 2 गिलास मैंने लिया है, उसमें नींबू पानी, गरम पानी इसमें ऐड करूँगी। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी गरम पानी। बहुत सेफली काम करवा रहे हैं अभी वो लोग। हाउस हेल्पर भी समझती है कि अभी खुद की सेफ्टी और सबकी सेफ्टी ज़रूरी है, तो वो भी मास्क लगा के ही आती है। और सारे जो भी सैनिटाइज़र वगैरह सब आने के बाद सैनिटाइज़र से हाथ सैनिटाइज़ करने के बाद देन एंटर करती हैं अंदर, और उसके बाद ही काम स्टार्ट होता है। तो मैं नींबू पानी ऊपर लेके जाऊंगी और मेरे हस्बैंड और मैं नींबू पानी पियेंगे। तो ये कप में मैं निकाल रही हूँ। चाय नहीं पीती हूँ मैं, ना ही मेरे हस्बैंड पीते हैं। मैं इसमें काढ़ा लेके जा रही हूँ। अभी गिलोई का काढ़ा बनता है, वही काढ़ा पीते हैं हम दोनों। तो मैं यहाँ पे लेके आ गई हूँ नींबू पानी। तो यही है लॉकडाउन में, अभी यही रूटीन रहता है। ज़्यादा लंबा वीडियो मैं शूट नहीं करूँगी, भाई यही मेरा छोटा सा वीडियो है। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो यहाँ पे मैं नींबू पानी पी रही हूँ, काफ़ी खट्टा लग रहा है मुझे, जो कि आप मेरे एक्सप्रेशन देख रहे होंगे फेस पे। काफ़ी अच्छा रहता है मॉर्निंग में नींबू पानी पीना। तो ये था मेरा आज का छोटा सा वीडियो। अगर आपको पसंद आया हो और आपने एंजॉय किया हो तो मेक श्योर आप लाइक कर दें, और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।